मोहम्मद जमशेद। ये आज का हमारा जो सबक है, जो प्रोसीजर है, ये है कि हम आज जो हाइड की जो फ्रिज है इसको वाईफाई के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ वाईफाई और क्या नाम है ऐप कौन सी करनी है। तो ऐप के साथ साथ इसका मॉडल होगा 538 मॉडल तो ये आज आपको ये सिखाते हैं। अच्छा जी, अब आ गए हैं हम फ़ोन की स्क्रीन पर। यहाँ पर प्ले स्टोर पर जाएंगे। प्ले स्टोर पर जाके हायर स्मार्ट लिखेंगे। ये देखें हायर स्मार्ट लिखा हुआ है। ये वाली जो क्या नाम है ऐप है, इसको हमने डाउनलोड कर लेना है। ये वाली जो ऐप है इसको डाउनलोड करके मैंने पहले ही डाउनलोड की हुई है। तो उसके बाद जब इसको हम ओपन कर लेते हैं, ओपन करते हैं तो इसके साथ ये चीज़ है कि यहाँ पर आपने इसको लॉगिन वगैरह कर लेना है अपनी जीमेल के साथ, वाईफाई के साथ, और इसका नाम जो लोकेशन है इसको ऑन कर लेना है। उसके बाद जो भी चीज़ है आपकी, आप मसलन एयर कंडीशन करना चाहते हैं, एसी करना चाहते हैं, फ्लोर सेट करना चाहते हैं, वॉशिंग मशीन करना चाहते हैं, जो भी चीज़ करना चाहते हैं, आज हम फ़िलहाल ये सीख रहे हैं कि हमने फ्रिज को कैसे कनेक्ट करना है। तो ये हमने रेफ्रिजरेटर लिखा हुआ है, रेफ्रिजरेटर पर चले जाना है। तो उसके बाद हमने देखना है हमारा कौन सा मॉडल है, ठीक है। जो भी हमारा मॉडल होगा हमने उसको उसके साथ कनेक्ट कर देना है। जैसे देखें हमारे पास जो पड़ा हुआ है यूनिट वो है 538, ये वाला। हम इसको कनेक्ट करते हैं। इसके साथ आगे आ जाएगा कि वाईफाई का पासवर्ड। जो भी आपका वाईफाई कनेक्ट होना लाजमी है, और जो भी आपका वाईफाई का पासवर्ड है वो वाईफाई का आप पासवर्ड यहाँ पर लगा के इसको हमने फिर सिलेक्ट कर देना है, नेक्स्ट कर देना है। ऐसे थोड़ी देर लगेगी, उसके बाद ये खुद ब खुद ही आपकी फ्रिज जो है वो इसके साथ सिलेक्ट हो जाएगी। और ये है कि इसके साथ फ्रिज का ऑन होना लाजमी है। ये देखें अभी थोड़ी देर मसलन रुक कर ये तीनों सिलेक्टेड हो जाएंगे, उसके बाद ये आपकी फ्रिज इसके साथ बिल्कुल कनेक्ट हो जाएगी। तो इसके थोड़ा टाइम लगेगा। थोड़ा टाइम लगने का मकसद ये है कि इसके बाद ये देखें अब आपका ये सिलेक्ट हो गया आपका मॉडल जो भी है। तो उसके बाद ये देखें ये ऊपर आ गया है। अब यहाँ से अब इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखें आपका मॉडल है, इसके साथ वाईफाई कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप देखें इसको। और उसके बाद सुपर कूल पर भी आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, सुपर फ्रीज पर भी करते हैं, ऑटो सेट भी करते हैं, इको पर भी कर सकते हैं। आप इसको जहाँ पर भी आपने इसको सिलेक्ट करना है आप इसको सिलेक्ट करके रख सकते हैं, ठीक है। वैसे मैक्सिमम इसको आप ऑटो पर करें या इको पर कर दें वो ही बेस्ट रहता है। ये आपने कोई भी सिलेक्ट नहीं करना है, ये भी ऑप्शन है। उसके बाद ये देखें कि आप कुछ भी करेंगे ना इसके साथ अच्छा है ये। तो क्या नाम है इंशाल्लाह ताला इसके बाद आपका रिस्पॉन्स के ऊपर है। इसके बाद इंशाल्लाह ताला हम नेक्स्ट वीडियो जो आप कहेंगे वो इंशाल्लाह ताला उसके मुताबिक आपको बना देंगे।